भाई आज एक प्रोडक्ट ऑर्डर किया हूँ। मतलब अभी सो के उठ रहा हूँ, मुँह धुला हूँ, फिर भी थोड़ा नींद में हूँ। तो प्रोडक्ट ऑर्डर किया हूँ एक कीबोर्ड अपने लैपटॉप के लिए, ताकि एडिटिंग और बाकी सब कुछ और अच्छे से कर पाए और बढ़िया आपको दिखा पाए। तो उसी की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं कीबोर्ड की। तो देखते हैं क्या है, क्या दिया उन्होंने। और ये मुझे पड़ा है लगभग 560 रुपये में। अभी तुरंत जस्ट आया मेरे पास और दिखाते हैं आपको कि कैसा है कीबोर्ड। ये है हमारा कीबोर्ड और चलते हैं इसको सीधे, करते हैं अनबॉक्सिंग, देखते हैं क्या दिया है अमेजॉन भैया ने हमको। अभी यहाँ पे लड़ाई हो रही है कि अनबॉक्सिंग पहले कौन करेगा। तो अनबॉक्सिंग 3 लोग मिलके करने वाले हैं। रुको रुको यार, रुको तुम लोग, रुको रुको रुको। चलो अनबॉक्स करो, पहले इसको खोलो यार, आराम से फटे ना। हाँ, तो फाइनली स्टार्ट कर दिया हम लोग अनबॉक्सिंग करना। ये देखिए कितनी मेहनत लग रही है अनबॉक्सिंग करने में। आराम से आराम से आराम से आराम से। मैंने तो चीर दिया। ये देखिए इतनी मेहनत, आराम से आराम से आराम से आराम से। ये मैं निकालूंगा, चलो ये हमारा कीबोर्ड आ गया है। तो अब देखते हैं इसका फर्स्ट लुक। पहले तो बिलिंग दिखाते हैं कि मुझे कितने का पड़ा। ये अंदर बिल है, ये मैं बताया था। ये देखिए नेट इस पर 500, हाँ भाई 560 रुपये की मतलब बिल है इसकी। और ये है इसका बॉक्स, जो कि काफ़ी अच्छे से इन्होंने पैक करके दिया हुआ है एकदम। और ये इसकी देखिए मैक्सिमम रिटेल प्राइस 1799 रुपये है। तो ओपन करते हैं इनको भी और फिर देखते हैं अंदर क्या है। तो ये मैं डेल का मल्टीमीडिया कीबोर्ड बनाया था, मतलब जिसमें सारे पर्पस की कीज़ होते हैं, 100 कुछ कीज़ होती हैं। तो एक सेकेंड। तो ये आ चुका है हमारा मॉडल कीबोर्ड और मॉडल नंबर है ये KB2016P। तो निकालते हैं इसको, देखते हैं कैसा है ये अंदर से। यहाँ पे भाई ये पैकिंग जो है ना, ये एक बार फिर से देखिए। फर्स्ट पैकिंग ये है, उसके ऊपर ये थी और उसके ऊपर ये थी। तो सब कुछ हटा के और हम बस ट्राई कर रहे हैं कि मतलब ये अच्छे से बस अनबॉक्स हो जाए। KB 2016 मॉडल ब्लैक। तो ये हमारा कीबोर्ड आ चुका है, जो कि इसमें भी अभी रैप किया गया है। तो इसको निकालते हैं और काफ़ी अमेजिंग दिख रहा है ये, काफ़ी मतलब शानदार लग रहा है ये। तो अब हम इसको करते हैं टेस्ट और देखते हैं कि ये सही वर्क कर रहा है नहीं वर्क कर रहा है। मतलब पैसे तो नहीं डूब गए मेरे भाई? पैसे डूब गए तुम्हें दोगे पैसा? तो कीज़ तो सारी फंक्शन मतलब ठीक लग रहा है। अब चलते हैं इसको अपने लैपटॉप से कनेक्ट करके और देखते हैं कि काम करता है या नहीं। लैपटॉप मैं मंगा चुका हूँ, ये है, मतलब मंगा नहीं चुका हूँ, निकाल लिया मैं लैपटॉप अपना। अब चलते इसको सेटअप करते हैं। ये है कुछ लैपटॉप, पहले इसको ऑन करते हैं। ये बफर होके ऑन हो रहा है, तब तक हम लोग इसको अच्छे से सेट कर लेते हैं। इसकी वायर को खोलते हैं पहले। तो सबसे पहले हम कनेक्ट कराते हैं अपने माउस को। ये माउस हमारा कुछ कनेक्ट हो चुका है। ऑन करते लाइट जल गई पहली बार। फिर ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। और अब हम कनेक्ट कराते हैं अपने कीबोर्ड को। ये यहाँ पे कीबोर्ड का जैक, कीबोर्ड कनेक्ट हो गया, पर ऐसा कुछ सिग्नल नहीं मिला अभी तक इससे पता चल जाए कि हाँ कीबोर्ड कनेक्ट हो गया ना। लाइट जल रही है, इसमें कुछ भी नहीं हो रहा। ये लाइट ब्लिंक कर गई है, एक पावर लाइट है। तो स्टार्ट करके देखते हैं कि कैसा है। पासवर्ड डाल के, और ये देखिए एकदम पूरा, मतलब अभी तक तो कीबोर्ड अच्छा काम कर रहा है। और इसकी और भी टेस्टिंग थोड़ी कर लेते हैं।
तो टेस्ट करने के लिए पहले तो हमको कुछ ओपन करना पड़ेगा, तो हम चेक करते हैं। ये देखिए एकदम बहुत ही सही काम कर रहा है। विंडोज़ R से सर्च ऑप्शन हम खोल के और फिर हम सर्च करते हैं इसमें। NOTE पैड, नोट पैड सर्च किया है और ये ओपन हो चुका है। ये देखिए नोट पैड सर्च किए, नोट पैड ओपन हो चुका है। तो इसका मतलब आप लोगों को मालूम चल गया होगा कीबोर्ड वर्क कर रहा है अच्छे से। तो अब वीडियोस अच्छी आने लगेंगी। यहाँ पे मेरी लाइफ की पहली अनबॉक्सिंग थी जो मैं अनबॉक्स कर चुका हूँ। फिर उसके बाद अब स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो एडिटिंग्स करना, और काफ़ी कुछ अब नया आने वाला है, काफ़ी कुछ अलग देखने को मिलेगा आपको हर वीडियो में। तो बस थैंक यू, टाटा बाय बाय। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।